Some interesting facts about animal. Fact number 1. बिल्लियों की नाक की छाप बिल्कुल इंसानों की उंगलियों की छाप की तरह अनोखी होती है, यानी कोई भी दो बिल्लियों की नाक की छाप एक जैसी नहीं होती है। यह उनकी पहचान का एक अनोखा तरीका है। फैक्ट नंबर 2. बिल्लियों के कान में 32 मांसपेशियां होती हैं जो उन्हें अपने कानों को 180 डिग्री तक घुमाने की अनुमति देती हैं, जिससे वे अपने आसपास की आवाज़ों को बहुत अच्छी तरह से सुन सकती हैं। फैक्ट नंबर 3. बिल्लियों की जीभ पर छोटे छोटे कांटे जैसी संरचनाएं होती हैं जिन्हें पैपिल्ले कहा जाता है, जो उन्हें अपने बालों को साफ करने और भोजन को चाटने में मदद करती है। ये पैपिल्ले उनकी जीभ को एक छोटे से कंघे की तरह काम करते हैं।